गुड आफ्टरनून। वेलकम टू यू नर्सिंग टॉपर एकेडमी। नर्सिंग टॉपर एकेडमी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज का जो ये वीडियो है बहुत इम्पोर्टेंट है। कुछ फ्रेंड्स जो ये पूछ रहे थे कि सर स्किल टेस्ट कब होगा या टाइपिंग टेस्ट कब होगा, जिन पोस्ट के लिए जैसे जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है, एलडीसी है या जो अदर पोस्ट थी जिनके अंदर टाइपिंग टेस्ट था या स्किल टेस्ट था, उनका स्किल टेस्ट कब होगा सर? रिजल्ट के पहले होगा या रिज़ल्ट के बाद में होगा? उनकी जो क्वेरी थी उस पे मैंने ये वीडियो बनाया है और पता किया है कि स्किल टेस्ट या आपका टाइपिंग टेस्ट आपका रिज़ल्ट आएगा, उसके बाद में जो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट होंगे उनको अलग से टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट के लिए वहाँ बुलाया जाएगा। तो सबसे बड़ी बात और बिग अपडेट है कि पहले आपका स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट पॉसिबल नहीं है। जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे अकॉर्डिंग टू कैटेगरी वाइज यूआर, ओबीसी, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी या ईडब्ल्यूएस, जो भी कैटेगरी है, जितनी पोस्ट क्रिएट थी उसके अकॉर्डिंग उनको बुलाया जाएगा टाइपिंग टेस्ट के लिए, स्किल टेस्ट के लिए। और जहां पोस्ट थी वहीं पे ही उनको बुलाया जाएगा। जैसे एम्स भटिंडा की थी या एम्स बिलासपुर, भोपाल, एम्स पटना, एम्स दिल्ली या एम्स रायपुर, एम्स देवगढ़, जहाँ जहाँ पोस्ट थी उनको वहाँ स्किल टेस्ट के लिए डीवी के टाइम बुलाया जाएगा और उसके बाद में स्किल टेस्ट के लिए वो एलिजिबल होंगे और एलिजिबल होने के लिए उनको मेल भी आएगा और साइट पे नोटिफिकेशन भी आएगा स्किल टेस्ट के लिए। तो आप पहले रिज़ल्ट का वेट करें और रिज़ल्ट बहुत जल्द आने वाला है, विद इन 1 वीक, यानी कि इसी दिसंबर लास्ट वीक में। और प्रोबेबली है कि 99% आ जाएगा। और एम्स दिल्ली अगर कुछ टेक्निकल इश्यू से लेट होगा तो जनवरी फर्स्ट वीक में रिज़ल्ट आ ही जाएगा, जिसका मैंने वीडियो पहले भी अपलोड कर दिया है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो चल रहा है नोटिस, कंडक्ट ऑफ स्किल टेस्ट फॉर एलिजिबल पोस्ट फॉर द कॉमन रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन CRE, इस पर क्लिक करते हैं और आपको ये नोटिफिकेशन भी दिखाते हैं कि इस नोटिफिकेशन में क्या लिखा हुआ है। चलिए, नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है और आप देख सकते हैं जो नोटिफिकेशन है एम्स दिल्ली की साइट पे चल रहा है, होम पेज पे। और 16 को ये नोटिफिकेशन भी क्या हुआ, रिलीज़ हुआ है एग्ज़ाम से जस्ट पहले। तो यहाँ इन्होंने लिखा है कंडक्ट ऑफ स्किल टेस्ट फॉर द एलिजिबल पोस्ट फॉर कॉमन रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन। All the candidates who have registered for CRE 2023 are informed that the skill test for the eligible post of the typing test, stenography test, PST, PET will be conducted as soon at the short notice after declaration of the result। यहाँ पे क्लियर लिखा है इन्होंने, और यही वीडियो आपको बताने के लिए मैंने यहाँ पे पब्लिश किया है कि आफ्टर पब्लिशन या जो रिज़ल्ट डिक्लेयर होगा उसके बाद में होगा, रेस्पेक्टिव पोस्ट एज पर शेड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन विल बी एलिजिबल फॉर द स्किल टेस्ट। तो आपको कुछ नहीं करना है, रिज़ल्ट का वेट करना है और रिज़ल्ट के बाद में ही क्या होगा, स्किल टेस्ट होगा। यहाँ पे आपका सारा कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगा इसी वीडियो से। आप एक काम करें, फटाफट से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आपका कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी अपडेट आपकी मिस नहीं होगी। और नर्सिंग टॉपर एकेडमी के साथ में जुड़े हैं तो 100% आपके उज्जवल भविष्य की मैं कामना करता हूं। बेस्ट ब्लेसिंग है आपके लिए, आपका रिजल्ट आए और आपका सिलेक्शन हो और आप स्किल टेस्ट, स्टेनोग्राफी टेस्ट में भी क्या हो, क्वालिफाई हो। तो फटाफट से आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें और रिज़ल्ट का वेट करें। और रिज़ल्ट बहुत जल्द आने वाला है और आपका ये कन्फ्यूजन यहाँ पे दूर हो गया। ऑफिशियली साइट से डाउनलोड किया है आपके सामने और आप देख सकते हैं ये श्योर है कि आफ्टर रिज़ल्ट ही स्किल टेस्ट होगा। तो फटाफट से लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करें। थैंक यू सो मच।